ये बच्चे कितना लड़ रहे हैं, केक केक केक, ऐसे लड़ रहे हैं जैसे इन्होंने कभी केक ही नहीं देखा। मैं तो जा रही हूँ यहाँ से। ओहो, कौन है ये जो लॉलीपॉप तो मुंह से निकाल नहीं रहा और इशारे में कह रहा है कि केक मैं खाऊंगा। केक तो इन्हें मिलेगा ही नहीं दोस्तों। क्या होगा तेरा जब सामने आएगा शेरा, उठा के लेके जाएगा ये केक मेरा। ओ गाइस सुनो सुनो, मैं टाउन्सविल से आई हूँ और टाउन्सविल में बहुत अच्छे अच्छे केक्स मिलते हैं। मैं तुम सबको वहाँ लेकर चलती हूँ, सबको एक एक केक मिल जाएगा, खा लेना, रो क्यों रहे हो। टाउन्सविल के सारे केक शॉप इस वक्त बंद है, तो तुम चुपचाप घर चलो। ये केक मेरा है, मेरे पास ही रहेगा। चुपचाप से घर जाओ, समझी? पीका पीका पी पीका पीका पिकाचू चू पिकाचू पीका पीका। क्या बात है यार, मजेदार। Like, comment, and subscribe.